ये देखो, सारा जंग लगा हुआ है इसको। ये साइड दिखाओ, ये जंग लगा हुआ है। ये रिपेयरिंग के लिए आया नहीं है। हम इसको पीस लगाएंगे। अच्छा, ये दिखाओ। ठीक है, ये हमने आधा इंच है और आधा अंदर का 1 इंच ये होगी पूरी पूरी आ रही है। लेकिन हम रखेंगे 4.5, क्योंकि इसकी गुलाई भी आएगी पीछे। अब 4.5 की हम पट्टी बनाएंगे। इधर से भी लगा लेंगे कि हमारा जो सेंटर है वो क्या बना, आगे पीछे ना हो। अब आगे से बैंडिंग ना आए। अब हमको इस तरह एक जल डाल के दिखा किस तरह की जाती है। ये हमारी, ये आपने हल्का सा इसे यूँ करना। केमिकल डालेंगे ना इसके अंदर, केमिकल हम डालेंगे यहाँ से या यहाँ से, यहाँ कब्जा लग जाएगा। साइज ये पहले ये नापेंगे कितना हमारा ये साइज है। ये निशान वाला देंगे इसमें से ना, उधर से बस। अच्छा, सीधी चली जाएगी। ये अब हमारे इसके अंदर डलेगा तकरीबन में फरा देंगे। धारो चलो भी अली कब्जा दो मुझे एक ये पेज है इसकी, ठीक है। और ये हमारे बोल्ट इसमें भी हमने 3 रिप्टे लगाई है, 1 2 3। ये नीचे वाली पट्टी है, इसके निचले तल में लगाई है, लेकिन इसमें हमने केमिकल डाल दिया ताकि पानी से गले ना। इधर आ जाओ,
ये पट्टी हमने पूरी लगाई है इसकी, इसमें एक रिपट ये लगाई है और एक, तो बाकी आपने वीडियो हमारे देखो, सिर्फ हम दरवाजे लगा के दिखाएंगे आपको। लिया जो दरवाजे लिया फटाफट, पंखा चला दो, कपड़ा देखा